जो काश मुझे 20 साल की उम्र में पता होता कि कोई मुझसे ज्यादा टाइम तक हिचकी ले सकता है जितना टाइम तक मैं जिंदा भी नहीं रही हूँ। हाँ, आपने सही सुना। यूएसए के चार्ल्स ओसबोर्न के नाम सबसे लंबे हिचकी अटैक का रिकॉर्ड है। उन्होंने 1922 में हिचकी लेना शुरू किया और 1990 तक नहीं रुके। यह तो लगभग पूरी जिंदगी है। बस सोचो, 68 साल तक लगातार हिचकी के साथ खाना, सोना या बात करना कैसा होगा। अगर आपको ऐसे क्रेजी फैक्ट्स पसंद हैं तो और अमेजिंग स्टोरीज के लिए सब्सक्राइब करें।